अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हाजिर हैं जी एक नई बहुत ही ज़बरदस्त हंटिंग वीडियो के साथ। तो काफ़ी दिनों के बाद ये वीडियो अपलोड हो रही है। ऐसा नहीं है कि मैं वीडियोस नहीं बना रहा काफ़ी टाइम से। असल में जो है काफ़ी वीडियोस मैंने बनाई हैं, लेकिन वो मैंने सेव करके रख दी हैं। गर्मियों के अंदर अब देखें आज धूप पड़ रही है, वैसे तो 10-15 दिन हो गए फॉग थी यहाँ पे, तो जो है अभी से फ़ील हो रहा है कि गर्मी आना शुरू हो गई हैं। और गर्मी जब आती है तो उसकी एक स्मेल होती है ख़ास, तो वो भी आ रही है। मिट्टी से भी आती है, फूलों से भी आती है। अच्छा, तो जो है डव के शिकार पे आज आए हैं जी। काफ़ी ज़्यादा तीतर का हमने शिकार किया, सोचा डव के भी कुछ शिकार हमें जो है करने चाहिए, तो वो एक अच्छा रहेगा। तो अभी जी आगे चलते हैं। इस एरिया के अंदर जो है काफ़ी फ़ख्त है, उम्मीद है कुछ ना कुछ हमें लाजमी मिल जाएगा। तो आगे चलते हैं, फर्दर आपको गन की डिटेल्स भी मैं बताता हूँ। जी दोस्तों, तो डेड शॉट बहुत ज़बरदस्त सॉलिड शॉट्स जो है हमें मिले हैं। तकरीबन 56 यार्ड पे था ये। तो जो है आगे चलते हैं। एक और जी 65 यार्ड पे शॉट ज़िबा करते हैं जी। जी दोस्तों, तो एक पिजन मिल गया जी, लेकिन हवा बहुत तेज़ चल रही है। ठीक है जी, तभी जो है ना समझ नहीं आई, ड्रॉप पैलेट की जो है विंड ने पुश किया, इसलिए बॉडी शॉट भी है, विंग शॉट भी है। तो इसको ज़िबा करते हैं जल्दी से जी। एक और चीज़ ही मुझे नज़र आई है, हमारे एरिया में काफ़ी होती है जो शहद है। ऑनलाइन बहुत लोगों को मैंने देखा है वो सेल कर रहे होते हैं, लेकिन उसका कुछ नहीं पता होता रियल है या नहीं है। वो किस तरह रियल या कॉपी होता है वो मैं आपको समझा देता हूँ। अभी ये देखें जी, हमारा जो एरिया है वेस्ट है सबसे ज़्यादा, जितने भी ये KPK के एरिए के लोग हैं, और इस एरिया में क्योंकि इधर इस साइड पे पंजाब हो जाता है, तो यहाँ पे वो आके क्योंकि इन दिनों के अंदर जो है सरसों की फसल होती है और फूल बहुत ज़्यादा हैं, सैकड़ों किलोमीटर के ऊपर सरसों ही सरसों है। तो ये यहाँ पे बॉक्सेस वगैरह ले आते हैं, तो इनके अंदर जो है ये शहद की मक्खियाँ होती हैं, और यहाँ से ये अपना कलेक्ट करती हैं शीरा वगैरह, और यहाँ पे ये शहद बनता है। तो ये समझ लें कि एक ओरिजिनल है। मोस्टली जब ये फूल वगैरह ख़त्म हो जाते हैं, तो जो कारोबारी होते हैं फेक शहद जो बनाते हैं बेचते हैं, वो चीनी वगैरह को पिघला के सामने रख देते हैं। वहाँ से वो फिर कलेक्ट करती हैं चीनी मक्खियाँ, और वहाँ से शहद बनाती हैं। तो वो समझ लें कि तकरीबन फ़ेक होता है, आर्टिफिशियल आप बोल सकते हैं। लेकिन इन दिनों के अंदर जितना भी यहाँ पे शहद होता है वो ओरिजिनल होता है 100%। एक तो बिल्कुल प्योर जंगली चीज़ होती है वो नहीं है, लेकिन एटलीस्ट फूलों से वो कलेक्ट कर रही हैं और उससे शहद बना रही हैं। तो अगर आप दोस्तों को, कई लोगों को अगर चाहिए हो तो मुझे कमेंट में बताएं कि भाई वैसे भाई आप ओरिजिनल शहद का काम करें, फिर मैं लिमिटेड जो बंदा ओरिजिनल शहद कहीं से ढूंढ सकेगा तो वो बंदा दोस्तों को जिनको ज़रूरत हो तो उनको सेल कर सकता है चीज़ ज़िम्मेदारी के साथ। क्योंकि कॉपी वाला कुछ पता नहीं चलता, शहर में तो सारा जो है शहरों में कॉपी बिक रहा है आजकल। तो आगे चलते हैं जी,
और भी शिकार मिल जाएगा। इम्पोर्टेड और ख़ूबसूरत नाइफ्स की कलेक्शन हमारे पास आ चुकी है। जो दोस्त इंटरेस्टेड हैं डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे क्लिक करें या आज ही हमारा ऑनलाइन स्टोर विजिट करें caveman.com.pk। ऑल पाकिस्तान कैश ऑन डिलीवरी की सहूलत मौजूद है। ये जी फाख्ता के ट्रैक्स हैं। ये देखें जी, जो तीतर होता है उसका जो है पंजे का निशान बड़ा होता है और पिछले साइड का जो है लाइन जो इनकी पीछे लगी हुई है ये भी नहीं होती। सबसे ज़्यादा जो रिजेम्बलेंस है जिसमें बंदा कंफ्यूज हो जाता है तीतर को और किसी और परिंदे को लेके, वो मैना है। जो मैना और तीतर के पंजों का निशान है तकरीबन सिमिलर होता है, बस साइज़ की वजह से बंदा पता चल जाता है। और जो है वॉकिंग पैटर्न होता है, जिस तरह वो चल रही होती है तो उससे बंदे को अंदाज़ा होता है कि ये तीतर नहीं है, मैना है। लेकिन गैस करना बड़ा मुश्किल है। ये जी गन है जी रेक्सिमैक्स थ्रोन जेन 2। ये आज हम इस वीडियो के अंदर यूज़ कर रहे हैं। काफ़ी मेरी पहले जो वीडियोस मैंने जो है अपलोड की हैं या रिकॉर्ड करके रखी हुई हैं, उनके अंदर भी मोस्टली यही गन यूज़ है। इस सीज़न में बेहतरीन परफॉर्मेंस है जी। इसकी जो ओरिजिनल बैरल थी तुर्की वाली, वो हमने निकाल दी थी। इसके अंदर FX का बैरल लगा है, 700 mm स्लग लाइनर, तो स्लग के साथ बहुत आउट क्लास परफॉर्मेंस है। ओरिजिनल जो बैरल है इसका वो परफॉर्मेंस आपको नहीं देता, क्योंकि वो नॉर्मल बैरल होते हैं, इतना हाई उनका जो है रिसर्च नहीं है तुर्की की जितनी FX की रिसर्च है। तो बाकी कंसिस्टेंट एयर मिले किसी भी बैरल को, अच्छी बैरल को, तो वो अच्छा रिज़ल्ट आपको प्रोड्यूस करती है। बाकी शॉट काउंट ये काफ़ी देती है तकरीबन। मैंने अभी सही पूरा काउंट नहीं किया, लेकिन मोर देन 80 शॉट्स ये आराम से देती है, और ये फुल पावर पे इस वक्त सेट है। तो आगे चलते हैं जी, देखते हैं और क्या हमें मिलता है। तो आज का शिकार काफ़ी अच्छा रहा। एक कबूतर और बाकी चंद 4-5-6 फाख्ता जो है हमें मिल गई। अच्छे शॉट्स मिल गए, लिमिटेड शिकार हो गया। बाकी ये है कि टाइम तो हालांकि अभी काफ़ी रहता है और भी हम मार सकते थे, लेकिन कोई इतनी ज़रूरत नहीं है। ख़ासकर फाख्ता को जो साफ़ करना है ना, वो बड़ा मुश्किल होता है। तीतर को साफ़ करना आसान होता है बनिस्बत फाख्ता के। तीतर तो समझ लें कि एक बार ही उसका चमड़ा उतारें वो सारा साफ़ हो जाता है। फाख्ता काफ़ी मुश्किल होती है। बाकी जो है इंशाल्लाह कबूतर सुबह के टाइम यहाँ पे बहुत ज़्यादा आता है इस एरिया के अंदर, सेकंड टाइम नहीं आता। यहाँ का कबूतर जो है वो सारा जंगली है, प्योर जंगली। मतलब उसमें ये नहीं है कि ये घरों वाला कबूतर है या कोई लोगों को के करीब रहना पसंद करता है या इसको प्रॉब्लम, वो नहीं है। ये जंगली कबूतर है, पहाड़ में रहता है, सुबह आता है फीड करके फिर पहाड़ में, तो इंसान से बहुत कम इंटरेक्ट ये करता है। इस वजह से ये करीब नहीं आने देता। 80 यार्ड 90 यार्ड 100 यार्ड, तो मैं सोच रहा हूँ गन को मैं दूर सेट करूँ 80 90 100 पे, फिर सुबह कभी आएँ तो कबूतर का शिकार करें। लेकिन मसला ये है कि इस एरिया के अंदर बहुत तेज़ हवा चलती है, अभी भी बहुत तेज़ हवा चल रही है। तो लॉन्ग रेंज के ऊपर जो शॉट्स होते हैं, चलें आप गन को तो सेट कर लेंगे, लेकिन जो विंड की कैलकुलेशन है ना, वो काफ़ी मुश्किल हो जाती है। लेकिन इंशाल्लाह ज़रूर एक शिकार मैं लॉन्ग रेंज पे करूँगा, कबूतर का ही करेंगे। तो वो इंशाल्लाह 2-4 दिन में मैं उसकी वीडियो बनाने का प्लान करता हूँ। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।